तेज करा। और तेज करा। वाह। जैसा कि आपने देखा इंजन का साउंड इसका बहुत ज़्यादा इंजन साउंड कर रहा है, तो हमने इसको स्कैन किया तो इसमें इंजेक्टर प्रोग्रामिंग का कोड आ रहा है। जैसा कि आप देख रहे हैं हमने स्कैन किया, तो हम इसे अब क्लियर करने वाले हैं। क्लियर करके देखते हैं कि हमारा इंजन का साउंड जो इतना दे रहा है वो क्या साउंड कम होता है या नहीं। तो हम इसे अब क्लियर करने वाले हैं इस फॉल्ट कोड को। जैसा कि आप देख रहे हैं हमारा जो कोड था वो क्लियर हो चुका है। इसमें नो फॉल्ट दिखा रहा है, पर गाड़ी में इसमें जो नॉइज़ थी वो कम नहीं है। जैसा कि आप देख रहे हैं कोई फॉल्ट कोड नहीं है। तो हम इसे 12 से स्कैन किए फिर भी इसमें कोई कोड नहीं है, तो हम इसका इंजेक्टर कोडिंग करने वाले हैं। तो आपको दिखाता हूं मैं इंजेक्टर कोडिंग कैसा होता है और क्यों किया जाता है। ये इंजन की साउंड इस तरीके से है, इसलिए हम इसे इंजेक्टर कोडिंग करेंगे। तो हम पहले इसमें इंजेक्टर कोड निकाल लिए हैं, ये रहा इसका इंजेक्टर कोड, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लिए हैं। अब इसे 1 बाय 1 करके हम चढ़ा देंगे। ये जैसा कि आप देख रहे हैं सिलेंडर 1 इंजेक्टर कोड, तो हम इसमें जो कोड निकाले थे वही कोड इसमें वापस से चढ़ा देंगे तो हमारी गाड़ी सही हो जाएगी। तो जैसा कि आपने देखा कि हमारा इंजेक्टर 1 बाय 1 करके हमने चारों कोड कर दिया। फिर अब गाड़ी को स्टार्ट करते हैं, कोई कोड नहीं है तो आपको इंजन की साउंड हम सुनाते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं जो पहले इसमें टकटकाहट की आवाज़ थी वो ख़त्म हो